हेलो दोस्तों, मैं हूं संतोष यादव और आपका स्वागत है cncbasic.com पर। दोस्तों, हमारा जो मेन मोटिव क्या है कि ट्रेनिंग सेंटर में, हमारे ट्रेनिंग सेंटर में जो प्रैक्टिकल हम यहाँ अपने स्टूडेंट को दे रहे हैं, ये देखिए आप, ये कंपोनेंट आज हमारा जो है ये मशीन पे बनने वाला है। देखिए कितना खूबसूरत, कितना बढ़िया रेडियस यहाँ बनाया हुआ है। ये देखिए, ये हमारा कंपोनेंट है। तो दोस्तों, प्लेसमेंट के लिए बच्चे पूछते हैं कि प्लेसमेंट सर नौकरी चाहिए हमें। दोस्तों, नौकरी मिलेगी, प्लेसमेंट मिलेगा, बट वो तभी मिलेगा जब आपको नॉलेज होगी। तो नॉलेज लीजिए, पहले नॉलेज पर फोकस कीजिए। तो आज हमारा ये कंपोनेंट है, हम ये बनाने वाले हैं। आइए शुरू करते हैं। अक्षय, लगाइए मशीन पर कंपोनेंट लगाइए।